रात को इसी घर में रुके हुए थे। अक्सर जब भी आते हैं यहाँ कैंपिंग के लिए तो नाइट को हम रुकते ही इसी जगह पे हमेशा। आपने पीछे भी एक व्लॉग देखा ही होगा, यहीं से हमने कुछ स्टार्ट किया था और आज फिर से कर रहे हैं क्योंकि आज बर्फ भी अच्छी खासी है। देख रहे हो एक गजब ही है भाई। हाँ यार भाई बर्फ तो थोड़ा गिर रही है। और आपको ये बताऊं कि अभी यहाँ पे 3 डिग्री सेल्सियस है और रात को यहाँ पे -2 था। यार बहुत मजा आ रहा है ये सब करने में। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ सब भाई लोग जितने भी होंगे सब मस्त होंगे और मजे में होंगे। भाई यहाँ से किसी लेडीज की आवाजें आ रही है, हकीकत है। इस एरिया से जहाँ पे हमने नाइट स्टे किया है। ये क्या हो रहा है ये पता नहीं है। फरहद भाई ये क्या सीन हो सकता है? फरे सजाद रांटस पक्का हो सकता है पक्का। फरहद क्या बोलता है तू? ये आवाज कौन वहां से आवाज कौन दे रही है? बाहर लो उतना ठंडा नहीं है, यहाँ से चढ़ेंगे ऊपर के लिए, इधर के लिए। देख सकते हो आप, दिक्कत हो रही है चढ़ने में। यहाँ पे तो बहुत ज्यादा बर्फ है। ये दिखाना चाहता हूँ कि बर्फ गिर रही है, बस और कुछ नहीं है। मिलते हैं हम कुछ समय के बाद फिर। हाँ तो भाई लोग अपने घर के अंदर आई लगी थी, अपने घर के अंदर है भाई। अभी हम खोलेंगे यहाँ से भाई। ओ हो ये कौन है बाहर भाई? ये कौन से लोग आए? हमारे यहाँ कुछ और भी आए हुए हैं, वो घाई भी हो गई भाई। और चंद्रा हट जाइए यार, और कौन था? ओहो भाई भाई क्या हाल है भाई? वाह वाह शाबाश, बहुत अच्छे अच्छे अच्छे। ये मेहरान शम्स है, तो ये हमारे आतिफ मलिक। बर्फबारी कंटिन्यू हो रही है तो लगता है रात को यहाँ फंस जाएंगे, इसलिए बेहतर है कि अभी हम निकल ही जाते हैं वापस। तो चलते हैं घर की ओर। The next day. हाँ कोई ऑल्टो आ रही है, देखी थी मैंने। तुम कहाँ चले? बस आ जाओ, ऊपर ही मिलेंगे। कहाँ तक जाती है? चलो आए, अभी बाइक आ रही है यार, तेल नहीं था, नीचे भेजी थी यार। हाँ देखी थी मैंने। जी यो डियर ए गाइस भैया, पर क्या मजा आ रहा है। ब्लैक टॉप है भाई, यहाँ पे गाड़ी का चढ़ना मुश्किल है। 2 मोड़ है अभी, 2। परसों हमने यहाँ गाड़ी लगाई थी खड़ी, क्योंकि बर्फ बहुत थी। बहुत है वो तो आपने देखी भी होगी नीचे। आराम से चलो जी। एक गाड़ी फंस गई भाई। ये भी देखो देखो, ब्लैक टॉप है, यहाँ से हम जा रहे हैं, इसके ऊपर से गाड़ी को उठा रहे हैं। और ये गाड़ी हमारे पास ये बसंती पड़ी है, ये देखो हमारी बसंती। धक्का मारे के लिए जिंदाबाद। रुको रुको चढ़ाते हैं, रुको।
फाइनली गाड़ी निकाल दी है, मजा आ रहा है लेकिन ये करने में। क्या शायद क्या बोलता है? हाँ हाय हाय हाय। शायद भाई एक्सपीरियंस कैसे रह रहा है आपका? ये गाड़ी है क्या? zen है zen। हाँ वो तो मुझे पता है zen है। ओ बात करता है तू। आपकी भी जिंदगी मतलब सुबह कैसी चांस है? हम यही बोलना चाहते हैं, एक कोई जान बचाओ बस। ऐसे ऐसे रिस्क में मत डालो, ऐसे मौसम में बाहर मत निकलो बस। तो हम कहाँ जा रहे हैं? लेना टॉप। लेना टॉप। सलाम वालेकुम सलाम। पानी कोई। हाँ जी भाई जी। हाँ जी बोलो भाई। गाड़ी आधे रास्ते छोड़ी, गाड़ी नहीं चढ़ पाई। गाड़ी नहीं चढ़ पाई, बाइक चढ़ जाती है आराम से, दो बंदे धक्का लेके चल जाते हैं कि यहाँ बर्फ दोबारा पड़ी है और यहाँ मशीन ने यहाँ से एक बार साफ कर दिया होता। Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. तो हमने यहाँ पे अब टेंट लगाया, खाना खाना है असल में। You don't ever wanna set me free. तो ये रहा हमारा अभी थोड़ा कैंपिंग, मतलब क्या खाना खाना है उसके लिए हमें थोड़ा बस शौक पूरा करेंगे। रील्स वगैरह कुछ बना दी, टेंट लेके आगे मैं चलो लगा लेंगे बर्फ में भी। तो अपना ये इस जगह पे हमने बस लगाया, अब बैठ के अभी हमने खाना खाना है। अब एक बंदे की कमी हो रही है हमें यहाँ पे, वो हमारे फरज भाई है जिसकी कमी हो रही है हमें, जो हमारे साथ अक्सर होते थे आज नहीं है। वो इसलिए क्योंकि हम सबको लगा कि यार वो शायद दुकान पे होंगे। सॉरी फरज भाई, यार आप ये व्लॉग देखोगे तो हमारी तरफ से सॉरी, क्योंकि बगल में इनको बोला था मैंने यार फोन करो, कह लेंगे दुकान पे होगा। घर पे आके देखा आप घर पे थे। बहरहाल चलो खाना खाते फिर मिलते हैं। क्या नहीं करो, क्या नहीं करो। अब मैं फंसा हूँ, वरना हम इसको चारों ओर घेर लेते, हम चारों साइड घेर लेते, हम चारों साइड से घेर लेते वरना। भाई क्या शुक्र, हम लोग का शुक्र इस पर करो ना। बिल्कुल बिल्कुल फोटो तो नेट शायद चाय लेके फोटो दियो, मोबाइल दियो। फोन पकड़ तू वो वाला उसका दे, फोन दे इधर, वीडियो अच्छी बन रही। हाँ हाँ सीधा यार खुद मार चाहे बैन चोद बच्चा, इसको फोन पकड़ तू, फोन दे इसको तू। भाई एक बनाने दे जाहिद को भी सेटिस्फाई होने के लिए। सत्ता का की यश आओ बता की बच्चा कापस से का फोटो पता क्या आता है? एजे भाई यहाँ पे व्लॉगिंग हो रही है शायद, तो सब्सक्राइब कीजिए एजे भाई को। ओ यार ये टेंट यहाँ से इधर दे। ओह ये क्या हो गया? जी जी ये क्या हो गया? ओ जी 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 राटो यार बात पता चलेगा। सीधा राटो मोबाइल तू उठाओ, मोबाइल का छी ओ बर्फ में डूब गया। मोबाइल तू ले यहां पे गाड़ी खातर से सीधा बस रोज हिम्मत नहीं रही है। हाय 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 शायद भाई थोड़ा सा नीचे दबाओ, इसको दबाओ, शायद भाई को लाओ, दबाओ नीचे दबाओ, छोड़ दे अब सीधा आएगा।
वो बख्श दिया सजाद ने बख्श दिया। चलो भाई सजाद ने बख्श दिया। सजाद बख्श दिया। ओ भाई मोबाइल बच्चा बस पर न्यून मोबाइल छो जाहिद भाई के साथ का दे नहीं मेरे तेरे हाथ ठंडे होंगे मार दूंगा मैं। अगर दिखे ना बांध दे यहाँ चल रही है एक ही गाड़ी है, वो है हिमालयन। जाहिद ने बांध कैसी भूआ था नजर भूआ दिलदा केर कैसे हम से हाँ हरीश भाई चढ़ चुके हैं, देखते हैं जरा टेढ़े हो रहे हैं। हाँ अर्श छोड़ना उधर ले लो। देखो देखो चलाने के लिए क्या चल रहा है। हाँ जी शाहनवाज भाई क्या हाल है? ठीक ठाक। हाय गाइस हमारे साथी हमें मिलते हुए कुछ आते और थोड़े बहुत कुछ और भी है। कहाँ है वो लोग? कहाँ के? कैमरा नंबर चला गया। हाँ जी चलो। बर्फ में बाइक को चलाने का तरीका। ओए ऐसे नहीं वैसे ठीक था, वैसे ठीक था। ओए जाहिद आगे चला तो चढ़ने देने चल चलो बात तो चलो मारा तक यहाँ से फोटोग्राफी यहाँ से बिजनेस मुफी बिजनेस करने जा रहा है। मुझसे मुफी क्या करते हैं? मुफी ऊपर कूदता बिजनेस चले आज बर्फ में। 20 रुपए पर फोटो उधर वो गोड़ी गुड़ चास है 5 रुपए फोटो 20 रुपए फोटो इनके साथ। सही बात है, इतनी बर्फ में इतनी मेहनत करके चलो भाई बनता है इतना। हाँ ये सही है। गाली देता है। यही चीजें रहनी है। गाड़ी यही चलाएगा। सारे रील्स के लिए आए हुए हैं। देखिए इंस्टाग्राम में क्या है? राशिद मलिक कौन सा पूरा क्या 19 था क्या था कुछ? 19 राशिद मलिक। 19 राशिद मलिक। सजाद मलिक 01 को याद रखिए। देखो रील मास्टर बोलो। शाहिद मलिक है खाली। तो रहने दे, बर्थडे खपे रहने दे तू। तेरी प्रमोशन चाहिए, रील को देखो व्यूज को। शाहिद 0 चलेगा मुझे। ये देखो ए राइडर है भाई। ओ इंस्टाग्राम आईडी क्या है? रील के लिए आए ना? कश्मीरी ये हो गए मुफसिल अली मलिक। चलो भैया सारे इन सबकी रील्स देख रहे हैं बस। चलो और क्या ही कह सकते हैं। हमारी टीम वापस जाती हुई, ये इस टीम को छोड़ते हुए। अब फाइट होने वाली है। ओ जाहिद बकवास मत पढ़। Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track
conquer them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that दुआ अच्छा दुआ तो अच्छा पहनती है तो आता चल भोसड़ी वाला no shelter to hide when everything is a lie. You'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, हमारे करे जबर is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from तेरे फोन में कितने बंदे हैं कि 5 बैठे हो बाहर I wanna drive away so I can be so far from चल this. आगे I चल wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is part of this. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when my heart take me back to a day when I felt small. बैठ ब्रेक दी मंजर से यार Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when I felt alone. Take me back to a day when I felt small. Way back before I knew it all. I know it may seem bad, but they can be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst to hunger, pain, and burst. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again. I need a couple friends. I never really understood